अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अब्दुर्रज़ाक मोटर वर्कशॉप कसवाल एंड ऑटो पार्ट्स। सुजुकी मेहरान आई है अपने को जी। तुहानू सब तो पहला गड्डी दे सलफ दी आवाज़ चेक करो। सलफ मारो जी, मारो मारो, बंद कर दो, बंद कर दो। हाँ गड्डी तुसी आवाज़ सुनी है जी। जो गड्डी दे फ्लाई व्हील का कड़ा जी वो बिल्कुल स्लिप हो गया। एक दिन का छड़ के एक दिन गरारी वज रही है, स्लिप होया है जी इस वजह तो। और बहुत ज़्यादा असी हम गेयर खोल के फ्लाई व्हील का कड़ा इंशाल्लाह रिप्लेस करांगे तो गड्डी की आवाज़ बिल्कुल ओके हो जाएगी जी। तो तुहानू फ्लाई व्हील का कड़ा खोल के तो तुहानू इहदा फ्लाई व्हील का कड़ा खोल के तुहानू कड़े की भी सूरत हाल चेक करवाने की असी गड्डी पुराना मॉडल आ जी। जिन्नी देर असीं गेयर खोलना आने दिन असीं इंजन कढ़ लेना बाहर, असीं इहदा ओवरऑल इंजन बाहर कढ़ के गेयर खोल के फिर तुहानू कड़ी की सूरत हाल चेक करवाने, फिर तुहानू रिप्लेस करके तुहानू सेल्फ मार के दिखावांगे इंशाल्लाह। बाकी तुसीं वीडियो दे नाल रहना वा, तुहानू मुकम्मल इन्फॉर्मेशन दिंदे हैं इंशाल्लाह इस वीडियो के अंदर जी। भाई आपां तुहानू दस्सिया सी कि असीं यार कि ਇਹਦਾ ਨਾ गेयर खोलन वास्ते ਅਸੀਂ पूरा इंजन ही ਕੱਢ ਲੈਣਾ ਬਾਹਰ, क्योंकि ਇਹਦੇ ਥੋੜ੍ਹੇ ਜਿਹੀ ਕੱਟ ਪੋਸ਼ ਦੇ ਕਾਬਲੇ ਸਾਰੇ ਵੈਲਡਿੰਗ ਕੀਤੇ ਹੋਏ ਸੀ। ਨਾਲੇ ਪੁਰਾਣੇ ਮਾਡਲ ਦੀ ਗੱਡੀ ਆ ਜੀ। ਤੇ ਜਿੰਨੀ ਦੇਰ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਇਹਦਾ ਗੇਅਰ ਖੋਲਣਾ ਸੀ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਾਂ ਇਹਦਾ ਇੰਜਨ ਕੱਢ ਲਿਆ ਬਾਹਰ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਪਿਆਰੇ ਭਾਈ। ਤੇ ਇਹਦਾ ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਗੇਅਰ ਖੋਲਦੇ ਆ, ਨਾਲੋਂ ਗੇਅਰ ਖੋਲ ਕੇ ਨਾਲੋਂ ਇਹਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੜੇ ਦੀ ਹਾਲ ਚੈੱਕ ਕਰਾਉਂਦੇ ਵੀ ਇਹਦੀ ਕੜੇ ਦੀ ਕੀ ਸੂਰਤ ਹਾਲ ਆ, ਕੀ ਕੰਡੀਸ਼ਨ ਆ। ਫਿਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹਦਾ ਕੜਾ ਰਿਪਲੇਸ ਕਰਕੇ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਆ ਤੇ ਫਿਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਗੱਡੀ ਸਲਫ ਮਾਰ ਕੇ ਦਿਖਾਵਾਂਗੇ ਇੰਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਬਾਕੀ ਤੁਸੀਂ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਨਾਲ ਰਹਿਣਾ, ਅਸੀਂ ਗੇਅਰ ਖੋਲਦੇ ਆ ਫਿਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਆ ਬਾਕੀ ਵੀ। हाँ चूड़ी काटेंगे। तो भाई जब तक दुकान गेयर खोलिया कड़ी माड़ी हालत चेक करो मेरा वीर, बिल्कुल स्लिप कड़े दे पल्ले कुछ नहीं जी। देखो जी सारा कड़ा ही स्लिप होया खड़ा जी। लो जी ये गड्डी समझो हुण तो कल आगे स्टार्ट होने वाली कंडीशन ते आ गई सी जी। तो बाकी हुण आपां इहनूं कड़ा पट रहे हैं तो नवा कड़ा वो गर्म करके जी फिट करते हैं इंशाल्लाह। तो तुहानूं दिखाउने आ फिर सलफ मार के इंशाल्लाह। प्यारे भाई फिर तुसीं देख सकते हो कि आपां अग दे विच कड़ा गर्म किया, अग दे विच कड़ा गर्म करके फिर इनू असीं अग 'च कड़ा आप गर्म किया। वो इस वजह आप गर्म किया क्योंकि आपां जो आप बत्ती ना गर्म करवाउंदा कितों गर्म हो गया कितों गर्म नहीं हुंदा। इस वजह तो आपां खुद आपदा देसी नुस्खा दुकान ते रखिया होया जी। अग बाली दी आ कढ़ाई दे विच ते गर्म करके सीधा फिर टक वेच सिट देईदा जी। वो मैं एक छोटी जी शॉर्ट वीडियो बनाती भाईजान मोबाइल ते, इस वजह तो फिर ना वो दिखाया नहीं गया उत्ते विच रखदे होए ते उहदे वास्ते माजरत आ। ते तुसीं देख सकदे हो कि अलहमदुलिल्लाह आपां ना जी नवा कड़ा ना बिल्कुल वलैती जेनवन एक नंबर कड़ा ना फिट कर दिता होया वा। ते हुण आपां इहनूं चढ़ावांगे गेयर वापसी इहदे उत्ते तो फिर तुहानूं सलाह मार के दिखावांगे। फिर दस्सिओ कि गड्डी दी पहलां किवें स्टार्ट हुंदी ते हुण किवें स्टार्ट हुंदी। क्रच करके स्टार्ट होगी, टक करके हुंदी इंशाअल्लाह। जोड़ता जी नाल आपां इहदे ते फिर इंजन विच रख के गड्डी दे तुहानूं सलाह मार के दिखाउंदे आ इंशाअल्लाह। तुसीं देख सकदे हो कि अलहमदुलिल्लाह इहदा जी आपां इंजन दोबारा विच रख दित्ता होया वा। बाकी इहदी निक्की मोटी जिहड़ी सैटिंग वैटिंग रहिंदी है सारी मुकम्मल करदे आ, पैप वगैरह लगाने आ, तारां वगैरह लगाने आ, फिर तुहानूं सलाह मार के दिखाने आ इंशाअल्लाह जी। अरे भाई तुसीं देख सकते हो कि अल्हम्दुलिल्लाह गड्डी का काम बिल्कुल मुकम्मल हो गया सी अपना। सलफ स्टार्ट करियो भाई, आवाज़ सुनियो जी। देखो जी पहले वाला साउंड किवें सी ते हुण साउंड किवें सी, बिल्कुल A1 साउंड हो गया जी गड्डी का। बाकी अगर तुहानूं वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब लाजमी कर दो। अब्दुर्रज़ाक मोटर वर्कशॉप कसवाल एंड ऑटो पार्ट्स।